और ये बेहतरीन नुस्खा है, बहुत पुराना नुस्खा है, बहुत अच्छा है। और दौरे हाजिर में होने वाले जो इस मौसम के एतबार से जो अमराज हैं, नित नए अमराज जो हैं, ये आपका इम्यून सिस्टम बेहतर करेगा। तो काफ़ी हद तक जो है इंशाअल्लाह ताला आप बहुत सारे अमराज से, जो सर्दी के अमराज हैं, उनसे महफूज रहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूँ हकीम रज़ा इलाही और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आजकल सर्दियों की आमद है, सर्दियों की पहली जो खिड़की है वो खुल चुकी है। मौसम सरमा जो है उसमें उसकी आमद हो चुकी है। फ़िज़ा में खुश्की है, हवा में भी खुश्की है। सुबह उठते हैं तो होंठ भी थोड़े खुश्क होते हैं, चेहरे पे भी खुश्की का एहसास होने लगा है। और बड़ा मसला जो है, ये तो स्किन के प्रॉब्लम तो अपनी जगह रहे, बड़ा जो मसला है इस वेदर में, जब मौसम चेंज होता है तो इसमें बच्चे, ख़वातीन, हामला ख़वातीन और बूढ़े अफराद, जो बुज़ुर्ग लोग हैं, वो ज़्यादा मुतासिर होते हैं। और ये ठंड की आमद से ही मुतासिर होना शुरू हो जाते हैं। सबसे पहले जो है वो आपको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी का जो है एक रुझान वो बढ़ता है। रात को बच्चा ठीक ठाक सोया, सुबह उठा तो खांसी हो रही है। बड़े बुज़ुर्ग हैं, 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं, वज़ू करते हैं। बसा औकात मसाजिद में ठंडा पानी होता है, बसा औकात गर्म होता है, बसा औकात गर्म पानी मुयस्सर नहीं होता। उसकी वजह से अच्छा फिर ज़ईफ़ जो लोग होते हैं उनका मिजाज वैसे ही बलगम की तरफ रुग़बत ज़्यादा रखता है, तो बलगमी कैफ़ियत जो है वो इस मौसम में ज़्यादा पैदा होती है। अच्छा, अब इसमें एक तो ख़ुसूसी जो एहतियात हैं वो ये हैं कि बच्चों का और बुज़ुर्गों का ख़ुसूसी तौर पे इनको ऐसी चीज़ें देनी हैं, ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करानी हैं जिनसे इनका इम्यून सिस्टम बेहतर हो। और दूसरी बात ये कि जो अभी नज़ला, ज़ुकाम, खांसी ये पहले भी होता आया, ये अभी कोई नया नहीं हो रहा, लेकिन इस बार चूँकि ये तशवीशनाक और ख़तरनाक यूँ हैं कि कोरोना के जो सिम्पटम हैं वो भी तकरीबन इसी तरह के हैं। खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, लंग्स का ख़राब होना, नज़ले का अंदर गिरना, डस्ट एलर्जी वाले मरीज़ जो हैं उनकी वैसे ही हर साल तबीयत ख़राब होती थी, लेकिन अब के जो मामलात हैं वो दुनिया कुछ और तरह से देखा जा रहा है। वबाई अमराज को और तरह से देखा जा रहा है। कोरोना के हवाले से देखें, नित नई तहकीकात जो है वो सामने आ रही हैं। रोज़ाना पूरी दुनिया भर के मुहक्किकीन जो तहकीक कर रहे हैं, उनसे जो नताइज अख़ज़ होते हैं वो हमें मीडिया से, सोशल मीडिया से पता चलते रहते हैं। तो हमने एहतियात ये करनी है कि अपना, लेकिन एक चीज़ पे सारे लोग मुत्तफ़िक़ हैं, पूरी दुनिया के माहिरीन मुत्तफ़िक़ हैं कि आपका इम्यून सिस्टम जो है वो बेहतर होना चाहिए। अच्छा, अब मौसम सर्द खुश्क है, सर्दी का जो मौसम है वो सर्द खुश्क है। अब मौसम का जो मिजाज है वो सर्द खुश्क है, तो हमें चीज़ें वो इस्तेमाल करनी है जो गर्म तर हों। अब ये भी नहीं कि हम इंतहाई गर्म तर चीज़ें इस्तेमाल करें। जैसे कि सर्दी की अभी आमद है, तो अभी आपको पता होगा सर्दियों में बंदे का कुदरती तौर पे मिजाज जो है उसका सूप पीने की तरफ चला जाता है, फ़िश खाने की तरफ चला जाता है। सर्दी में आपको पाए अच्छे लगते हैं, सर्दी में मीठा खाने को ज़्यादा जी चाहता है। यानी एक मौसम की कैफियत के हिसाब से अल्लाह ताला ने आपके अंदर, आपकी बॉडी के अंदर एक निज़ाम ऐसा मुज़य्यन कर रखा है कि आपको ख़ुद ब खुद उसकी तलब होने लगती है, जिससे आपका इम्यून सिस्टम आपका बेहतर हो। तो बहुत सारे लोग हैं जो जिनको मुयस्सर है, अफोर्ड कर सकते हैं ऐसी चीज़ें, जैसे कि देसी मुर्गी का सूप है, पाए है। अब आम बंदा तो बेचारा टमाटर में फंसा हुआ है, 200 रुपये किलो तो टमाटर है। अब मसला ये कि मैं तरीका आपको ऐसा बता देता हूँ जिसमें आप बच्चे, बूढ़े, घर के सारे लोग जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक मैजिक टी है, मसाला टी है, इसको हम मसाला टी कहते हैं। इससे इंशाअल्लाह ताला इस्तेमाल करने से अगर आपको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी है तो वो ठीक हो जाएगा। अगर जो ज़ईफ़ लोग हैं, उनकी हड्डियों में दर्द रहता है, कमज़ोरी है, वीकनेस है, शुगर के मरीज़ हैं, ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं, तो इंशाअल्लाह उनकी कमज़ोरी भी काफ़ी हद तक बेहतर होगी। इम्यून सिस्टम जो सर्दी के ख़िलाफ़ है वो आपका मजबूत और मुनज़्ज़म होगा। उससे आपके अंदर एक वैसी दिफाई जो निज़ाम है आपका मुतहर्रिक रहेगा, जिसकी वजह से सर्दी के जो ज़िमनी असरात हैं, सर्दी तो असरअंदाज होगी लेकिन उसके जो ज़िमनी असरात हैं, मसलन कि नमूनिया होना, शदीद खांसी का होना, शदीद ज़ुकाम का हो जाना, ख़ुसूसन बच्चों की पसलियों का चलना, हामला ख़वातीन को दौरान हमल खांसी जो होती है वो इंतहाई ख़तरनाक होती है। और बुज़ुर्ग लोगों को अमूमन विटामिन डी की डेफिशिएंसी होती है, विटामिन डी उनमें कम होता है, हरारत अज़ीज़ी उनकी लो होती है।
इसलिए उन पे भी ठंड का असर जो है तो वो ज़्यादा होता है। तो बहुत आसान सा इसका एक तरीका है, नुस्खा है, वो मैं आपको बता देता हूँ। ये आप बनाएंगे, मुझे दुआओं में याद रखेंगे इंशाल्लाह, और इससे बहुत हद तक फ़ायदा होगा। और जहाँ भी आप रहते हैं, पूरी दुनिया में कहीं भी रहते हैं, इसको बनाना भी बहुत आसान, बहुत ही आसान है। इसमें हमने लेनी है जी मसाला टी में सबसे पहले ब्लैक टी पत्ती, ये तकरीबन हम ले लेंगे 100 ग्राम, ठीक है। अच्छा, फिर हम लेंगे मेथी कसूरी का पाउडर, ये तकरीबन आप ले लें 30 ग्राम के करीब, 3 खाने के चम्मच ले लें, ठीक है। ये 3 खाने के चम्मच ले लिया आपने। इसके साथ हम लेंगे सौंठ, ये भी हम लेंगे तकरीबन 2 खाने के चम्मच, ठीक है। सौंठ का पाउडर डाला हमने, और इसमें हम दालचीनी डालेंगे तकरीबन 10 ग्राम के करीब। इसका अगर पाउडर डालें तो ये आप तकरीबन 1 चम्मच इसका पाउडर डालेंगे दालचीनी का, ठीक है। 10 अदद इसमें लौंग डालेंगे हम, 10 दाने लौंग के गिन के डाल लें आप, ठीक है। और इसके साथ हम डालेंगे इसमें जायफल, जायफल का मगज़, एक जायफल लेना है आपने और उसका एक मगज़ निकाल लेना है। ये पूरा मगज़ निकाल लिया आपने जायफल का, ये डाला आपने। इसके साथ हम डालेंगे बड़ी इलायची, ठीक है। बड़ी इलायची के दाने निकाल लें, 10 ग्राम के करीब हमने बड़ी इलायची डालनी है, ठीक है। अच्छा, अब करना ये है कि आपने इसको ग्राइंड करना है, हल्का सा इसको पीस लेना है। पीस लेंगे, ये पीस के इसको आप जार में रख लें। अच्छा, ये जी आपकी मसाला टी तैयार हो गई। और इसमें एक चीज़ मैं आपको ये बता दूं कि जिन लोगों को शुगर है या जिनको सर्दी में अमूमन यूरिन बार बार होता है, ऐसी अलामत में वो इसमें 30 ग्राम मोरिंगा पाउडर शामिल करेंगे। इसी मसाला टी में 30 ग्राम मोरिंगा पाउडर शामिल कर लें। तरीका इसका ये है कि आपने आधा चम्मच इसका लिया, 1 कप पानी लिया, 1 कप पानी में आधे चम्मच से आपने चाय बना के इसकी पीनी है। ख़ुसूसन जो बच्चे हैं छोटे, उनमें भी सर्दियों में बोल बिस्तरी जिसको कहा जाता है, बोल बिस्तरी से मुराद ये कि यूरिन का जो है वो बिस्तर पे यूरिन पास कर देते हैं, उन बच्चों के लिए भी ये मसाला टी मुफीद है। अगर उनको आप बेशक 1 कप बना लें और 5 साल 8 साल 10 साल का बच्चा है तो उसको चौथाई क्वार्टर जो है, आधे से आधा कप जो है वो अगर आप सुबह शाम पिलाएं तो उसका ये जो मसला है यूरिन वाला, ये भी काफ़ी हद तक ठीक हो जाता है। विटामिन डी जिन लोगों का लो है वो भी ठीक हो जाता है। अगर आपको बलगमी, खांसी, सीने में दर्द, सांस लेने में दिक्कत है, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी है, ऐसी अलामतों में भी इंतहाई मुफीद है। और उर्दू का एक लफ्ज़ होता है हिफ्ज़ मा तक़द्दुम। हिफ्ज़ मा तक़द्दुम के तहत ये है कि आपने एहतियात करना है बीमारी से पहले, इलाज करना है बीमारी से पहले, ना कि बीमार होने के बाद। तो इसको कहा जाता है हिफ्ज़ मा तक़द्दुम। हिफ्ज़ मा तक़द्दुम जो है सेहत का बेहतरीन असूल ये है कि आप बीमार होने से पहले ही उसकी इस्लाह और उसका इंतज़ाम करना शुरू कर दें। तो इंशाअल्लाह ताला इम्यून सिस्टम आपका इससे बेहतर रहेगा, लंग्स का निज़ाम अच्छा रहेगा, और ख़ुसूसन जिस्म की जो कमज़ोरियाँ हैं बूढ़े लोगों की, वो काफ़ी हद तक दूर होंगी। ठंडे पानी से अगर वज़ू कर रहे हैं तो भी उन पे ठंड के जो ज़िमनी असरात हैं वो सेहत पे इंशाअल्लाह मुरतब नहीं होंगे। ख़वातीन जो हामला ख़वातीन हैं वो भी बिला धड़क इसका इस्तेमाल कर सकती हैं। और इसके अलावा भी शुगर या ब्लड प्रेशर या दीगर जो मरीज़ हैं वो भी इस टी का इस्तेमाल करके मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। और ये बेहतरीन नुस्खा है, बहुत पुराना नुस्खा है, बहुत अच्छा है। और दौर हाजिर में होने वाले जो इस मौसम के एतबार से जो अमराज हैं, नित नए अमराज जो हैं, ये आपका इम्यून सिस्टम बेहतर करेगा। तो काफ़ी हद तक जो है इंशाअल्लाह ताला आप बहुत सारे अमराज से, जो सर्दी के अमराज हैं, उनसे महफूज रहेंगे। सर्दी के अमराज में सिर्फ नज़ला, ज़ुकाम, खांसी ही नहीं, सर्दी के अमराज में जोड़ों में दर्द भी होता है, हड्डियों में दर्द बढ़ जाता है। सर्दी के अमराज में फालिज, लकवा, इस तरह की अलामतें हैं, उनके बढ़ने के भी चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो इन चीज़ों का ख्याल रखें। चावल, यख, ठंडा पानी और ज़्यादातर खट्टी चीज़ें जैसे हम केचप, चटनियाँ वगैरह इस्तेमाल करते हैं, ये इस्तेमाल नहीं करिएगा। और ये आप इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको बहुत फ़ायदा देगा। अगर आपको इस तरह की अलामतें हैं खांसी, नज़ला, ज़ुकाम की, तो उसमें भी ये बहुत फ़ायदेमंद है और आइंदा आपको महफूज भी रखेगा इन चीज़ों से, आपके दिफाई निज़ाम को मुनज़्ज़म, मज़बूत और मुतहर्रिक रखेगा।
वीडियो मेरी अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और बेल आइकॉन के बटन को दबाइएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।